इंडिया में एनिमल केयर अब सिर्फ रेस्क्यू तक लिमिटेड नहीं रहा, बल्कि एक स्ट्रक्चर्ड और लॉन्ग टर्म सिस्टम बन रहा है। पहले ज्यादातर हेल्प तब मिलती थी जब प्रॉब्लम हो चुकी होती थी, यानी अप्रोच मोस्टली रिएक्टिव थी। अब वंतारा इसी अप्रोच को चेंज कर रहा है, जहां प्लानिंग, कंसिस्टेंसी और लॉन्ग टर्म थिंकिंग इंक्लूड हो रही है। ये सिर्फ ट्रीटमेंट तक लिमिटेड नहीं है, बल्कि रिहैबिलिटेशन और सस्टेन्ड सपोर्ट पर फोकस करता है। एक्सपर्ट वेट्स और स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ अनंत अंबानी के विजन के साथ ये मॉडल टेम्पररी हेल्प से आगे बढ़कर लाइफ टाइम केयर क्रिएट कर रहा है, जो लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट के लिए डिजाइन हुआ है।